हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर से ड्राई कफ यानी सूखी खांसी के पॉइंट्स बताने जा रही हूँ, जिसको आप लगा करके घर पर ही उसे ठीक कर सकते हैं। जो आपकी सूखी खांसी की परेशानी है वो सॉल्व हो जाएगी। ज़रूरत होगी आपको डॉक्टर टेप की और मेथी दाने की। पहले पॉइंट्स में आप पे लगा कर दिखा रही हूँ, आप अपने हाथ पे मार्कर से नहीं लगाना है, आपको मेथी दाना लगाना है। ये पॉइंट्स ओनली फॉर राइट स्मॉल फिंगर में आएगा। राइट स्मॉल फिंगर में देखिए 4 पॉइंट आएंगे। पहला पॉइंट जो लोअर जॉइंट होता है उससे थोड़ा सा इधर रिंग फिंगर साइड, फिर ऊपर वाले जो मिडिल जॉइंट से के नीचे बाहर की साइड, फिर मिडिल जॉइंट में बाहर की साइड और मिडिल जॉइंट से अपर थोड़ा सा डिस्टेंस पे रिंग फिंगर साइड। टोटल 4 पॉइंट है। आपको मेथी दाना लेना है, इस तरह से पेपर टेप पर लगाना है, फिर इस पॉइंट के ऊपर अप्लाई कर देना है। मेथी दाने को डेली आप चेंज करेंगे, यानी डेली नए मेथी दाने लगेंगे। 6 से 12 घंटे लगा रहने दीजिए। और जब भी टाइम मिले इस तरह से इस मेथी दाने को प्रेशराइज ज़रूर करते रहिए। कुछ लोग मैग्नेट के लिए पूछते हैं, मैग्नेट लगा सकते हैं, मगर उसमें हम लोगों को ये डाउट रहता है कि टोन करे सीडेट करे। तो अगर ये डाउट है तो आप मेथी दाना अप्लाई करिए और नेचुरल तरीके से आपका ये ड्राई कफ यानी सूखी खांसी की प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। थैंक यू फ्रेंड्स।